एक बिल्ली जिसका नाम मिट्ठू है रसोई में घुसती है। वह काउंटर पर रखे एक खुले दूध के डिब्बे को देखती है। म्याऊं, मेरा पसंदीदा, मिट्ठू ने उत्साह से कहा। वह कहती है। मिट्ठू फिर से कोशिश करती है, इस बार सफल होती है और डिब्बे के पास पहुंच जाती है। अचानक उसका संतुलन बिगड़ जाता है और वह डिब्बे में गिर जाती है। म्याऊं, मदद करो, मिट्ठू ने निराशा में चिल्लाते हुए कहा। वह चिल्लाती है। आखिरकार वह निकल जाती है, पूरी तरह से दूध से सनी हुई। म्याऊं, मिट्ठू ने हार मानते हुए कहा। वह कहती है उदास होकर। फिर वह खुद को छिटकती है और रसोई से बाहर चली जाती है।